हेलो दोस्तों, स्वागत है हमारे चैनल ऑल इन वन पे। आज मैं आप लोग को एक डैब स्पीकर और एक नॉर्मल स्पीकर दोनों का साउंड टेस्ट करके दिखाने वाला हूं इस वीडियो में कि दोनों के साउंड में क्या अंतर है, कौन सा ज़्यादा बेस देता है, कौन ज़्यादा ट्रेवल देता है और कौन कितना ज़्यादा तेज़ बजता है। तो आप इस वीडियो के अंत तक बने रहें। तो चलिए हम इस वीडियो को शुरू करते हैं। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन दबा दें और लाइक कर दें ताकि हमारी हर वीडियो की नई नोटिफिकेशन आप तक तुरंत पहुंचे। तो मैं इसे ही पहले टेस्ट करके दिखाता हूं, डैब कंपनी के स्पीकर को। इससे मैंने परसों ही ख़रीदा है फ्लिपकार्ट से। तो मैं इसी को पहले आपको साउंड टेस्ट करके दिखाता हूं कि इसका साउंड किस तरह का है। तो मैं इसमें पहले वायर जोड़ लेता हूं, रेड ब्लैक। यहाँ देख सकते हैं आपका माइनस प्लस दिया हुआ होगा, उस पर जोड़ लें। तो मैंने यहाँ जोड़ दिया हूँ। अब मैं इसमें गाना प्ले करके दिखाता हूँ आपको कि इसका साउंड कैसा है। कई बरसों की कठिन तपस्या राम भक्तों की रंग है लाई। देश के राम राम का देश राम की महिमा है न्यारी। ईंट ईंट पे नाम लिखा है, जयकारा श्री राम लिखा है। राम मंदिर की है बारी, राम मंदिर की है बारी, राम मंदिर की है बारी। पर है विजय श्री का टीका, राम विरोधी जितने उनका चेहरा। तो इसका साउंड आपने तो सुन ही लिया होगा कि इस स्पीकर का किस तरह का साउंड है। इसमें बेस भी ठीक ही है और ट्रेवल भी कि जितना चाहिए हमें उतना दे रहा है और मिड भी हमें उतना ही दे रहा है जितना हमें चाहिए। तो चलिए अब मैं आपको लोकल स्पीकर का साउंड टेस्ट कराता हूं, जो कि नॉर्मल मार्केट में भी आसानी से उपलब्ध हो जाता है। अब चलिए मैं इसका साउंड आप लोग को टेस्ट करके दिखा देता हूँ। आपने इसका भी साउंड सुन ही लिया और इसका भी साउंड आपको सुना ही दिया मैंने, तो आपको तो पता चल गया होगा कि किसका साउंड बेटर है। ऐसा नहीं है कि इस स्पीकर का अच्छा है, इस स्पीकर का ख़राब है, या इस स्पीकर का ख़राब है या इस स्पीकर का ख़राब है। मुझे तो दोनों में सिर्फ इतना ही अंतर लगा कि ये हमारा हल्का डीप बेस देता है और ये हमारा हल्का सिर्फ बेस है। बस अंतर इतना ही है। बाकी बात दोनों स्पीकर का साउंड जितना रहना चाहिए तेज़ और धीमा उतना ही है। ट्रेवल भी इसका भी उतना ही है, इसका भी उतना ही है। सिर्फ हल्का सा बेस में डिफरेंस आया है बस। तो आप लोग को इस दोनों स्पीकर के साउंड में किस चीज़ का अंतर लगा, आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके हमें बताएं। धन्यवाद।